Hello students, and I am from Dev International School. Today my topic is vowel sound A. आज हम लोग vowel sound A से fill in the vowel sound A को fill up करेंगे, ठीक है। फर्स्ट हमारा जो पिक्चर है क्या चीज़ का है, एप्पल है। तो एप्पल की स्पेलिंग क्या होती है, APPLE एप्पल। तो ए क्या है हमारा है, ए साउंड हो गया। नेक्स्ट है कैट, CAT कैट है ना, कैट मीन्स बिल्ली, इसमें ए साउंड हो गया ए। नेक्स्ट हमारा क्या है, एंट, ANT एंट। तो वॉवल साउंड ए आया ना, ANT एंट। नेक्स्ट है ईयर, EAR ईयर, ये हमारा ए साउंड है इसमें। फिर है कैप, CAP कैप, इसमें भी ए साउंड आया है। नेक्स्ट हमारा है रैट, RAT रैट, रैट मीन्स चूहा, तो इसमें ए साउंड है। फिर इसके बाद वैन, VAN वैन, इसमें भी ए साउंड है। HAT हैट, हैट में ए साउंड है। नेक्स्ट है बैट, BAT बैट, इसमें भी साउंड ए का यूज़ हुआ, ठीक है। फैन, FAN फैन। नेक्स्ट है बैग, BAG, इसमें आपको सिर्फ वॉवल साउंड ए ही फिलअप करना है। नेक्स्ट है जैम, JAM जैम। नेक्स्ट है पैन, PAN पैन। नेक्स्ट है मैट, MAT मैट। लास्ट हमारा है फैट, FAT फैट। एवरीवन डू द प्रैक्टिस इन योर कॉपी। ओके, थैंक यू।